अस्सलामुअलैकुम यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप? उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे और खुश होंगे। तो मैं आज बहुत ही आसान सी एक रेसिपी लेकर आई हूँ। ये कोई खाना पकाने वाली रेसिपी नहीं है, ये एक कहवे की रेसिपी है जिसके बहुत से फ़ायदे हैं। खांसी में इससे फ़ौरी तौर पर आराम आ जाता है। नज़ले में अगर आप इसको पिएंगे तो भी आपको नज़ले का आराम आ जाएगा। अगर आप इसका 1 कप पी लेते हैं तो आपका नज़ला, खांसी और गला ख़राब जो है, गले में दर्द है, तो उसके लिए बहुत मुफ़ीद है। ये कहवा जो है घर में मौजूद चीज़ों ही से आराम से बन जाता है। इसके लिए कोई बाहर से चीज़ लाने की ज़रूरत नहीं है। ये तमाम चीज़ें आपको किचन में ही मिल जाएंगी। तो शुरू करते हैं आज की इस बहुत ही आसान सी रेसिपी को, जिसको बनाना बहुत आसान है। तो ये कहवा बनाने के लिए मैंने 1 चम्मच जो है वो अजवाइन का लिया है, और ये 1 पीस जो था वो अदरक का था छोटा सा, जिसके मैंने पीस कर लिए हैं। और ये 1 दालचीनी का पीस है जो इस कहवे में जाएगा। इसके अलावा ये शहद है, ये भी इसमें जाएगा। तो कहवा बनाने के लिए मैंने एक पैन में 2 कप जो है वो पानी लिया है, क्योंकि मैं 2 कप कहवा बनाने वाली हूँ। और इसमें अजवाइन शामिल कर देंगे। अजवाइन शामिल करने के बाद इसमें मैं अदरक जो है उसके पीस शामिल करूँगी। फ्लेम जो है मैंने ऑन कर लिया है, और इसके साथ ही दालचीनी का पीस भी इसमें डाल देंगे और इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो ये देखें, इसमें उबाल आना शुरू हो गया है, और इसको मैं 5 मिनट तक इसी तरह उबाल लूँगी। ये देखिए, इसका कलर जो है वो कितना अच्छा आ गया है। इसको 5 मिनट तक पका लेंगे। तो ये देखिए, माशाल्लाह से कहवा जो है वो तैयार हो चुका है। अब इसमें मैं शहद शामिल कर दूँगी। शहद जो है वो इसमें ना भी शामिल करें तो कोई बात नहीं, आप इसको सादा भी पी सकते हैं। दूसरे कप में भी शहद का 1 चम्मच शामिल कर देंगे। ये ज़रूरी नहीं है कि आप शहद डालें इसमें, ये ऑप्शनल है। तो ये एक परफेक्ट होम रेमेडी है। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी आज की ये आसान सी रेमेडी जो है ये पसंद आई होगी। आप भी इसको घर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा और दुआओं में मुझे याद रखिएगा। मेरी वीडियो को लाइक करें और शेयर करें, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं अगली किसी नई मज़ेदार सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।